अपनी वीडियोस हर 2-3 दिन के गैप से बनाया करूँगा एंड आई विल बी अपलोडिंग माई व्लॉग्स एवरी वीक रेगुलरली। भाई साहब कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी बात कर, मेरे को जानता नहीं है। Made a mistake last night. Maybe I can make it right. Slide on closer, baby. We can talk about it. No need to be mad. Hate to see you sad. Yes, I know I'm crazy, crazy about your love. I know I'm a flirt sometimes. इसके ना बहुत नखरे, कहता है मुझे हाथ में खिलाओ। एक्चुअली ना ये बिल्कुल शरीफ पकड़ा है टोटली, लेकिन भूखा है, सिर्फ खाने के पीछे आता है वरना चलता ही नहीं है फिर। अब ज़रूर कुछ खाने के लिए नज़र आ गया होगा। यार इतनी भूख क्यों लगी हुई है? 3 महीने हो गए लॉकडाउन को और भूख मुझे बहुत सख्त लगी हुई है। सॉरी यार, सॉरी। खाते रहो। यार अभी हम ना बकरा अपना डिग्गी में डाल के लगे गए थे कि हम ज़िबा करवाएं कसाई से वहाँ पे दुकान पे, लेकिन वहाँ पे 20-25 बकरे लटके हुए थे। तो हमने कहा ये तो नहीं हो सकता। तो खैर रास्ते में कसाई मिला, अब पता नहीं फसली कसाई है कसली वाला है, खैर जो भी होगा देखा जाएगा। अभी वो ज़िबा कर रहा है। Gonna lie, oh no. Yeah, I tried this a million times, oh no. To get this off my mind, yeah. Sometimes I feel real low, oh no. Oh memories. यार अभी हमने चिकन और बीफ दोनों लगा ली सीखों पे और अभी कोयले भी तैयार हैं, तो हम इन्हें बारबेक्यू करेंगे। अभी आप 120 स्पेस पे सिनेमैटिक्स चेक करें बारबेक्यू के, मज़ा ना आया फिर बोले। ये लास्ट बैच है, अभी तक बन रहा है। अभी इसको मैंने तेल लगाना है और उसमें मिर्ची भी डालनी है। यार 3 घंटे हो गए हैं मुझे और मैं अभी तक सीखे बना ही जा रहा हूँ। 9 बजे शुरू की थी मैंने और अभी 12 बज गए हैं, लेकिन अभी तक हमने खाना नहीं खाया। ये सब तैयार हैं? हाँ ये तैयार हैं। ये ऐसे सीखों के साथ ही खाएंगे। ये सब कुछ तैयार है। कैसी खुशबू आ रही है ना, बहुत ज़बरदस्त। अभी हमारा सीन रेडी है, सबका है ना नाम? हाँ जी। है चिकन भी लेके, उसमें चिकन भी पड़ा हुआ है अभी। ये चिकन भी ले आओ यार, चिकन ले आओ। बस शुरू करते हैं अभी। यार अभी हमें बहुत भूख लगी और हम खाने लगे हैं, बस और इंतज़ार नहीं हो रहा हमसे। और मैं खाने की वीडियो कोई नहीं बना रहा।